बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे सब भाई खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो मान में रखे और आपके तमाम परिंदे खैरियत से हों। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो सिर्फ़ तितर की खुराक के बारे में बना रहा हूँ। कुछ भाई नए शौकीन जिन्हें तितर वो परचेज़ कर लेते हैं लेकिन तितर की खुराक का नहीं पता होता, वो सिर्फ़ और सिर्फ उन्हें बाजरा डालते हैं, जिसकी वजह से तितर उनका बीमार हो जाता है और सोखड़ा लग जाता है। तो वीडियो बनाने से पहले भाइयों से रिक्वेस्ट है कि जो मेरे चैनल देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आप भाइयों की, दोस्तों की हौसला अफजाई का शुक्रिया। तो कुछ भाई तितर परचेज़ कर लेते हैं। तितर का आप सबको पता है कि महंगा शौक है। आज नॉर्मल से नॉर्मल बच्चा भी 15,000 रुपये का बच्चा आ रहा है। जो दखनी तितर होता है, ईरानी तितर होता है, उनको बाजरा डालते रहे, रोटी डालते रहे, सब्जी डालते रहे, उनका गुजारा हो जाता है। जो तितर काला होता है वो बड़ा हसास होता है, वो आम तितरों की निस्बत बहुत हसास होता है। तो इसलिए उसकी जो देखभाल है भी है वो भी बड़े एहसास तरीके से करनी पड़ती है। कुछ भाई सिर्फ और सिर्फ तितर को बाजरा ही डालते हैं, सर्दी में भी हो गर्मी में भी। आजकल मौसम गर्म है, सावन भादरों का महीना है, मौसम वैसे ही रहता है, लोग बाजरा डालते हैं, वो तितर को सोगड़ा हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ बाजरा डालते हैं। वो बाजरे को भी भिगोकर नहीं डालते, वो सिर्फ खुश्क बाजरा हो चुकी है, फिर उस तितर की डोली में डाल देते हैं, पानी डाल देते हैं, पानी 2-2 हफ्ते, 1-1 हफ्ते पड़ा रहता है और वो तितर बीमार हो जाता है। दूसरा, खुश्क बाजरा इंतहाई गर्म, इस मौसम में गर्मी में वो तितर आपका खाता तो रहता है, लेकिन आप कहते हैं तितर बहुत हेल्दी हो रहा है, तितर खा रहा है, खुराक अच्छी खा रहा है, लेकिन नहीं, वो तितर को सोखने की तरफ अक्सर तितर भाइयों के भाई कमेंट करके बताते हैं कि हमारा तितर दाना नहीं खा रहा, वो और इधर से छाती से सूख गया है, थोड़ा सा दाल हड्डी निकल गई है, तो वो सोखने की अलामत की तरफ जा रहा है। 10-11 बजे जो मेरे भाई शौक रखते हैं तितर का, उन्हें चाहिए तितर को आपने गर्मी में, लाजमी गर्मी हो या सर्दी हो, आपने मूंगी की दाल छिलड़ो वो आपने या एक आधा अंगूर दे दिया, वो आपने थोड़ा सा आम खिला दिया, जैसा जो तितर लाइक करता है। लेकिन जो फर्स्ट टाइम है या सेकंड टाइम है, आपने अपने तितर को मूंग की दाल लाजमी देनी, इससे तितर का एक तो हाजमा दुरुस्त हो जाता है, दूसरे नंबर पे तितर को सोकड़ा नहीं होता और तितर तंदुरुस्त रहता है। तो आप भाइयों का शौक पूरा होता रहता है। तो कई भाई जिनको शौक बहुत होता है लेकिन वो उनका तितर एक्सपायर हो जाते हैं बाजरे की वजह से, तो फिर भाइयों का नुकसान होता है। तो अगले दिन मेरा एक दोस्त है, वो 35,000 रुपये का तितर लेकर आया है, लेकिन उसे पता नहीं था वो उसका तितर एक्सपायर हो गया। तो इसलिए बहुत दुख होता है। ये बहुत ही प्यारा जानवर है, बहुत ही प्यारा परिंदा है ये। तो इसका ख्याल करें और अपने शौक़ का भी ख्याल करें। सब भाइयों से अपील है कि इस परिंदे की देखभाल में कोई कमी न छोड़े। ये बहुत ही हसास किस्म का शौक़ है और नवाबी शौक़ है। तो आप भाइयों से गुजारिश है कि जो मैंने आपको मशवरा दिया है उस पर अमल करें। दूसरा, तितर को पानी आज के मौसम में पानी लाजमी उसकी डोली में पड़ा हो, कोशिश करें मट्टी की डोली लगाएं ताकि उसमें पानी ठंडा रहता है, गर्म भी नहीं होता, दरमियाना टाइप रहता है और दूसरे दिन ताज़ा पानी डालें। इंशाअल्लाह भाइयों का तितर हेल्दी रहेंगे और भाइयों का शौक भी पूरा होगा। तो आपका शौक अल्लाह ताला कायम दायम रखे। तो जो भाई मेरा चैनल देख रहे हैं वो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। वीडियो देखने का शुक्रिया, मेहरबानी। सब भाइयों का वीडियो देखने का शुक्रिया, मेहरबानी।